प्रभु पास जन की तू सच्चा रखवाला सदा सदा हाँ तुद त्याई डंडौत बंदन अनकुबा सर्वकला समर्थ डोलन दे राखो प्रभु नानक दे कर हथ हाथ देख रखना जदों मन डोले देख रखना जदों मन डोले हाथ देख रखना जदों मन डोले हाथ देख रखना सच्चे पातशाह जी दी पावन पवित्र गोद विच हाजरियां भर रही गुरु प्यारी गुरु सवारी सतगुरु जीयां दा खास रूप गुरु खालसा साध संगत जी प्यार सहित फते बुलाओ वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह भागां वाली सोह इलाके की साध संगत जो धन धन सतगुरु साहिब श्री गुरु नानक देव जी महाराज के 550वें प्रकाश पुरब न ਅਤੇ ਇਹ ਜੋ ਸਾਲਾਨਾ ਸਮਾਗਮ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਬੜੇ ਪਿਆਰ
ਸ਼ਰਧਾ ਨਾਲ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਮਾਂ ਸਤਿਗੁਰ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਜੀਵਨ ਚੋਂ ਕੁਝ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦੀ ਸਾਂਝ ਆਪਾਂ ਪਾ ਲਈਏ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਜਦੋਂ ਉਦਾਸੀਆਂ ਤੇ ਚੜ੍ਹਨ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹੋਏ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਜੀ ਨੇ ਚੜ੍ਹਨਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੀ ਵਰਤਿਆ ਆਪਣੇ ਬਚਨਾਂ ਚ। ਬਾਬਾ ਦੇਖੇ ਧਿਆਨ ਤਰ ਜਲਦੀ ਸਭ ਪ੍ਰਿਥਵੀ ਦਿਸ ਆਈ, ਬਾਜ ਗੁਰੂ ਗੁਬਾਰ ਹੈ ਕਰਦੀ ਸੁਣੀ ਲੁਕਾਈ। ਬਾਬੇ ਭੇਖ ਬਣਾਇਆ ਉਦਾਸੀ ਦੀ ਰੀਤ ਚਲਾਈ, ਚੜ੍ਹਿਆ ਸੋਧਣ ਧਰਤ ਲੁਕਾਈ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਧਰਤ ਲੁਕਾਈ ਨੂੰ ਸੋਧਣ ਵਾਸਤੇ ਜਦੋਂ ਚੜ੍ਹੇ ਨੇ ਚੱਲੇ ਨੇ, ਜਾਣ ਦੀਆਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਰਾਏ ਬੁਲਾਰ ਜੀ ਦਾ ਬੜਾ ਪ੍ਰੇਮ ਹੈ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨਾਲ। ਰਾਏ ਬੁਲਾਰ ਨੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਫਿਰ ਕਦੋਂ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋਣਗੇ, ਤੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਆਖਿਆ ਜਦੋਂ ਯਾਦ ਕਰੋਗੇ। ਤੇ ਰਾਏ ਬੁਲਾਰ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਯਾਦ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਦੇ ਭੁੱਲਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਕਦੇ ਭੁੱਲਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸਦਾ ਹੀ ਯਾਦ ਰਹਿੰਦੇ। ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਨਹੀਂ, ਫਿਰ ਵੀ ਯਾਦ ਕਰਨਾ ਤੇ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਫਰਕ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਬੁਲਾਓਗੇ ਉਦੋਂ ਆ ਜਾਂਦਾ। ਤੇ ਰਾਏ ਬੁਲਾਰ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਵੀ ਬੁਲਾਉਣ ਦਾ ਢੰਗ ਕੀ ਹੈ, ਤੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸੀ ਬੁਲਾਉਣ ਦਾ ਢੰਗ ਹੈ ਅਰਦਾਸ। ਅਰਦਾਸ ਤੇ ਰਾਏ ਬੁਲਾਰ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਅਰਦਾਸ ਕਿਹਦੇ ਅੱਗੇ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸੀ ਅਰਦਾਸ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਅੱਗੇ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਕੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸੀ ਚਾਰ ਅੱਖਰ ਨੇ ਅਰਦਾਸ ਦੇ, ਤੇ ਚਾਰ ਭਾਵ ਪਰਮਾਤਮਾ ਵਾਸਤੇ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ। ਪਹਿਲਾ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਅੰਤਰ ਜਾਮੀ ਹੈ, ਦੂਜਾ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਰਮਿਆ ਹੋਇਆ, ਤੀਜਾ ਸਾਰੀਆਂ ਦਾਤਾਂ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਉਹੀ ਹੈ, ਤੇ ਚੌਥਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਸੰਭਾਲ ਵੀ ਉਹੀ ਕਰੀ। ਅਰਦਾਸ ਦੇ ਚਾਰ ਅੱਖਰ ਨੇ, ਚਾਰ ਵਡਿਆਈਆਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀਆਂ, ਤੇ ਇਹੀ ਗੱਲ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਬੇਬੇ ਨੂੰ ਆਖੀ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਅਰਦਾਸ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਬੰਨੀ। ਤਾਂ ਹੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਬਚਨ ਹੈ ਵੀ ਜੀ ਕੀ ਬਿਰਥਾ ਹੋਏ ਸੋ ਗੁਰ ਪੈ ਅਰਦਾਸ ਕਰ। ਮਰਿਆਦਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਘਰ ਵਿੱਚ, ਸਿੱਖ ਦੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਨੇ ਰੋਜ਼ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨੀ, ਨਿਤਨੇਮ ਕਰਦਾ ਸਮਾਪਤੀ ਕਰਕੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਕੋਈ ਕਾਰਜ ਹੈ, ਸੁੱਖ ਦਾ ਕਾਰਜ ਹੈ, ਦੁੱਖ ਦਾ ਕਾਰਜ ਹੈ, ਹਰ ਕਾਰਜ ਵਾਸਤੇ ਅਰਦਾਸ, ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਵਾਸਤੇ। ਘਰ ਵਿੱਚ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਵਿਆਹ ਰੱਖਿਆ ਤੇ ਨਿਰਵਿਘਨ ਸੰਪੂਰਨਤਾ ਦੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਕਰਤਾਰ ਅੱਗੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਅੱਗੇ ਵਿਧਾਨ ਹੈ। ਤੋ ਇਹੀ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਸੁਖਦਾਤਾ ਭੈ ਭਜਨੋ ਤੇ ਸਾਕੇ ਕਰ ਅਰਦਾਸ, ਕਿ ਸੁਖ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਦੁੱਖਾਂ ਦਾ ਨਾਸ਼ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰ।
आपे जाने करे आप आपे आने रास तिसे अके नानका हले कीचे अरदास दोय कड़ जोड़ करो अरदास मर्यादा गुरु साहिब जी ने सिखाई है कि जी की बिरथा होए सो गुर पे अरदास कर अरदास करनी है हर कार्य वेले बड़ा वड्डा एक सिद्धांत है सिख कौम दा अरदास ते हर सिख रोज अरदास करता है रोज मैं भी करदा तुसी भी करदे किसे भी कार्य वास्ते आपां महाराज दे चरणां च अरदास करदे हां पर अरदास दी मर्यादा महाराज साहिब ने सानू समझाई है भी अरदास दी मर्यादा की है मारे कहते जे तेरे अंदर कोई गल है तेरी कोई व्यथा है ते अरदास कर फिर नाल सानू अरदास करन दा ढंग समझाया कि अरदास करनी किवें है मारे कहते ने छोड़ सियाणप सगल याद रखी अरदास करन लग्या चतराई ना होवे अंदर सियाणप ना होवे कोई ढहना पैणा ढह के अरदास जदों अरदास करन लगे हां दो ढंग ने अरदास करन दे प्यारियो एक है केवल लफ्जां लफ्जां च बन्नी हुई विया अरदास है ते एक है दिलों दुआ दिलों गल निकलनी भी महाराज कर दियो कृपा ते जेड़ी दिलों दुआ है जेड़ी दिलों अरदास है वो लफ्जां दी मोहताज नहीं है ओदे च ते प्रेम है वो ते प्रेम दी भिजी हुई है ते मारे कहने छोड़ सियाणप सगल मन तन अरप धर कि अपना मन ते तन अर्पण कर दे अरदास करन लगे हां बेबे ने आखिया सी कदों मिलोगे बाबा जी ने आखिया सी बेबे तुसी खातर जमा करो जित वेले तुसी याद करोगे तित वेले हाजिर होवांगा जदों याद करोगे उदों आवांगा एक दिन बेबे रात सुते ने सुतिया सुपना आया सुपने विच आटा गुन रहे ने आटा बुड़क गया रोटी पाई तवे ते रोटी फुल गई दादी याद वीर दी आई अरदास कीती सुपने च दरवाजा खड़किया जा खोलिया ते नौकर सी दिल ते सट वज गई अद्धी रात जाग आ गई अज रात हुण नींद नहीं आई याद विच बतीत सवेरे उठे ने सुबह अठ उठ के भैन इशनान कीता उठ के इशनान कीता पाठ करे ते दही रिड़कावंदी है पाठ करदे ने दही रिड़कदे ने रिड़किया गया दही मक्खन दा पेड़ा आ गया ते फिर याद वीर दी आ गया कि एवें दा मक्खन ते मेरा वीर बड़े प्यार नाल छकदा सी पेड़ा रख लिया उसे याद विच आटा गुन्निया ते जिवें रात सुपने च आटा गुड़किया सी ओवें फिर आटा बुड़क गया फिर याद आ गई हुण तवे ते फुलका पाया है ते जिवें सुपने च पाया सी ओवें अज प्रतख विच पै गया फुलका पक्या है इन्ना सोहना फुलका पक गया है कि फिर याद आ गई हुण नहीं रहा गया वेड़े च उत्थे ही रोटी ला के छाबे च रख लई ते खड़े हो गए चुन्नी दा ही पल्ला पा लिया ते कहंदे वीर अज नहीं रहा गया अज भैन पुकार रही है दे दर्शन शक भोजन हुण भैन ने आख्या ते बाबा जी पता नहीं किथे सन नौ साल हो गए सन सुल्तानपुरों गया नूं पहली उदासी उसे वेले छौंकड़ा मार के बैठे ने एकदम अपड़वाए उठ के कहंदे मर्दानिया तू आवाज मारी नहीं मारी मैं ते आवाज नहीं मारी नहीं मर्दानिया सानू किसे ने आवाज दित्ती है
महाराज इथे तुसी हो ते मैं आ, मैं बैठा मैं आवाज नहीं नहीं मरदाने आ, साडे कन्ना च आवाज आई है। महाराज आवाज कितों आई है? कहंदे मरदाने आ छेती कर रबाब सांब, आवाजां पै रहियां ने। महाराज किथे जाना है, कितों आवाजां पै रहियां ने? ते बाबा जी कहंदे मरदाने आ भैण पुकार रही है, खड़ी भैन पुकार अज कर दी है, चले आ रहा उठ चली सुपने वांग सब हो रहा है, उवे ना हो जाए। जद जाके दरवाजा खोलिया है ते हैरान हो गए कि धन गुरु नानक साहब सच्चे पातशाह दरवाजे ते खलोते। उस वेले पल नहीं लाया, पहुंच गए अरदास। इन्नी ताकत अरदास दी कि रब नू मननी पैंदी है। जदों कोई दिलों अरदास करता है, एक है लफज ते एक है भरोसा। आप सुनते हैं एक बार एक इलाके च काल पै गया, सारे लोग पानी तो बिना मरन लगे, तड़फन लगे, पंछी जानवर भी ते आए मरन लगे। सारे इलाके ने किसे अगे जाके बेनती की, एक साधु अगे महात्मा अगे कहंदा जाके दुआ करो खुदा अगे। कहंदे दवावां ते बड़ियां हो रही ने, कहंदे जेड़ी नगर तो पंज मील बाहर मसीत है ना, कहंदे सारे उठे जाके अरदास करो। हुण सारे एकत्रित होके, सारा शहर हजारां लोग एकत्रित होके तुरे ने अरदास करन, ते एक पंज सत वरियां दा बच्चा छतरी हाथ विच लैके जा रहा है। लोग मुखौल करदे ने, टीचरां करदे ने, कई गुस्से हुंदे ने, ओए मूर्खा आपां ते सारे पानी तो मर रहे हैं ते तू छाता चुकी जांदा है। ओ भोला भाला, पंज सत वरियां दा बच्चा कहिंदा है आपां चले आं खुदा अगे अरदास करन, ते मैनू मैं सुनिया कि जिहड़ी अरदास आपां करदे आं खुदा सुन लैंदा है।
आपां जाना है 5 मील बाहर ते जदों अरदास होएगी खुदा ने उदों ही सुन लेना है मीं आउणा है ते आपां भिजदे आवांगे मैं अपने छाते दा प्रबंध नाल करके गए अरदास होई अरदास दे समाप्त होंदे ही ठंडियां हवावां चलियां बदल आ गए मीं पैण लग पिया लोग उत्थे ही मसीत दे वेड़े विच नच रहे ने ते आवाज आउंदी है कि तुसीं कोई नचण दा हकदार नहीं हो कोई नचण दा हकदार नहीं सारे खड़ गए कहिंदे क्यों असीं अरदास कीती साडी अरदास प्रवान होई मीं आ गया आवाज आई कि तुहाडी किसे दी अरदास प्रवान नहीं होई फिर मीं क्यों आया कहिंदे एक पंज सत वरियां दा बच्चा जिहड़ा इन्ने विश्वास नाल आया सी कि चले आ अरदास करन सुनी जानी अज मीं पै रहा है ते ओदी खातर पै रहा है विश्वास पिलनी नूं विश्वास सीगा ओ रोज अरदास करदी है ते ए नहीं वी सिर्फ अरदास करदी है नहीं रोज रात झाड़ू मारदी है रोज पानी तरौंकदी है रोज फुल विछाउंदी है रोज कुटिया दी सफाई करदी है रोज ताजे वेर चुन के लिया के टोकरी च पा के रखदी है कि आउणगे आउणगे सुणदा भाई सुणदा पर ओदी जिदा विश्वास होवे रब मेरा मन लेंदा गुरु मेरा मन लेंदा अरदास दिलों जे होवे रब मेरा मन लेंदा गुरु मेरा मन लेंदा जब दिल से होती है पर मुश्किल ये बड़ी मुश्किल से होती है अरदासां ते अज बड़ियां होंदियां ने करोड़ां अरबां खरबां नित अरदासां होंदियां ने पर मन दा किन्नियां किन्नियां बाबा नंद सिंह जी महाराज कहंदे सी ऐसा नहीं भी सुणदा नहीं कहंदे सुणदा ते ओह सारियां दी है सुणदा ओह सारियां दी है पर कहंदे स्टैंप मोर ओदी अरदास ते लाउंदा है जिदी अरदास हिरदयों गई हुई अंदरों जिदी अरदास विच विश्वास होएगा कि जिदे अगे अरदास कर रहे हां वो सचमुच अंतरजामी है वो सचमुच रमिया होया है वो सचमुच दाता देण वाला है वो सचमुच सहाई होण वाला है सहायता करण वाला है बाबा आनंद सिंह जी फिरोजपुर सारा गढ़ी नाल संत जवंद सिंह जी राजा सांसी वाले अमृतसर जिथे एयरपोर्ट है राजा सांसी दोनों महात्मा दोनों महापुरुष
भगती दी प्राकृष्टा बात भगती जप तप। एक दिन संत जवंद सिंह जी कहिंदे बाबा नंद सिंह जी कि बाबा जी की गुरु नानक साहिब सच्चे पातशाह जिवें कदे